नमस्कार दोस्तों, टेक्नीशियंस विजन सिस्टम इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम एक नया कनेक्टर के बारे में सीखने वाले हैं। जो अपना सीपीयू कंप्यूटर रहता है उसको जो पोर्ट रहता है उसके ऊपर जो कनेक्टर रहता है डीबी का DB9 कनेक्टर, मोस्टली आपने वहीं पे ये कनेक्टर देखा होगा। तो आज हम डीबी कनेक्टर के बारे में जानने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक ये रहेगा। तो दोस्तों ये डीबी मतलब डेटा बस, डीबी, इसे हम डीबी कहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं डीबी कनेक्टर कैसा रहता है। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, ये कनेक्टर है, हर साइड से देख लेना। तो ये जो कनेक्टर है ये ऐसे हम अगर देखेंगे तो ये जो कनेक्टर है आप देख सकते हैं इसका शेप डी है, इसलिए इसे डी कहते हैं, डीबी कनेक्टर। और जो बी है वो उसका सब है, सब नेम उसका DB, DA, DE ऐसा सब रहता है। तो आज हम ये जो कनेक्टर लिया है मैंने, ये 9 पिन का कनेक्टर है। तो आज हम 9 पिन कनेक्टर सीखने वाले DB9, जिसे हम DB9 कहेंगे। तो लिख लेते हैं पहले, DB9 कनेक्टर के बारे में जानने वाले हैं। तो DB9 कनेक्टर में मतलब जो भी ये DB के कनेक्टर्स है इसमें कैटेगरी है मेल और फीमेल। इसमें दो टाइप के कनेक्टर्स है। ये जो कनेक्टर मैंने दिखाया है आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये अंदर पिन दिख रहे हैं आप सभी को। ये जो पिन है इसका मतलब ये मेल कनेक्टर है। जो कनेक्टर यहाँ पे ये सोल्डरिंग पॉइंट है, यहाँ पे हम वायर कनेक्ट करने वाले हैं। और ये जो नेक्स्ट साइड है कनेक्टर का, ये आप देख सकते हैं पिन से, तो ये मेल कनेक्टर्स हुए। इसका ही फीमेल कनेक्टर भी मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये फीमेल कनेक्टर है, ये मेल हुआ, ये फीमेल। आप देख सकते हैं दोनों भी डी शेप में है। तो एक दो कनेक्टर अब मैं कनेक्ट करने वाली, ये मेल है, फीमेल, ये दोनों अब हम कनेक्ट करते। ये कनेक्ट हो चुका है। ये ऐसे ही हमारे पास जो कन्वर्टर है वो भी हम कुछ पीसीबी में या कुछ पीसी पे देख सकते हैं। पीसीबी पे ऐसे कन्वर्टर भी यूज किया जाता है वायर्स में। ये मेल है, ये फीमेल है। ये कन्वर्टर है मेल टू फीमेल कन्वर्ट करने के लिए या फीमेल टू मेल कन्वर्ट करने के लिए ये यूज किया जाता है। ये अब हम बाजू में रखते हैं। सबसे पहले इसका पिन जो है, अभी आप ये देख सकते हैं डी शेप तो है, पर पिन 1 कौन सा, पिन 2 कौन सा, ये अब हम पता करते हैं कि कहाँ से स्टार्ट होता है पिन नंबर किसका। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक डायग्राम ड्रॉ करके बताती हूँ। दोस्तों सबसे पहले एक हम बॉक्स बना लेते हैं डी शेप में। जो अभी मैंने कनेक्टर बताया, ये कनेक्टर आप देख सकते हैं मेल कनेक्टर हम लोग ने पहले लिया है। इसके अंदर फर्स्ट रो में 5 पिन से, सेकेंड रो में 4 पिन से, आपको दिख रहा होगा। वैसे अब हम सर्किट में ये डायग्राम में निकाल लेते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये 9। तो दोस्तों ये मेल कनेक्टर के लिए मैं सबसे पहले आपको बता रही हूँ। तो मेल कनेक्टर का जो ये हम लोग डी शेप ऐसा देखेंगे, जो पिंस जिस साइड रहेंगी, जो कनेक्टर की पिंस है, सोल्डरिंग वाली नहीं, जो कनेक्टर्स की पिंस है मेल की, उस साइड से हम लोग लेफ्ट से स्टार्ट करेंगे इसके लिए। तो दोस्तों ये लेफ्ट से स्टार्ट करना है। इसके ऊपर मेंशन भी किया है पर आपको यहाँ पे विजिबल नहीं होगा, इसलिए मैंने ये डायग्राम निकाला है। तो हम लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं। ये पिन नंबर 1, ये 2 3 4 5 और 6 पिन नीचे से लेफ्ट से स्टार्ट होगी मेल के लिए, नीचे से। सो वापस से लेफ्ट से स्टार्ट करते 6 7 8 और ये 9। ये मेल के लिए हुआ DB9 कनेक्टर। सिर्फ 9 के लिए, अभी 9 पिन आप देख सकते हैं यहाँ पे है। सेम अभी फीमेल के लिए हम देख लेते, वापस से डी शेप बना लेते। 1 2 3 4 5 4 6 7 8 और 9। तो दोस्तों ये फीमेल कनेक्टर है DB9 का। तो दोस्तों फीमेल कनेक्टर, अभी मैं आपको फीमेल कनेक्टर लेके बताती हूँ। ये जो फीमेल कनेक्टर है इसके ऊपर भी मेंशन किया है पिन नंबर्स। इसके लिए राइट साइड से हम लोग स्टार्ट करेंगे, ये साइड से
आप देख सकते हैं ये पिंस, इसके सोल्डरिंग के पिंस पीछे है और ये जो नंबर से आगे वाले पैनल पे लिखे जो कनेक्ट होता है दूसरे कनेक्टर से। तो राइट साइड से हम स्टार्ट करने वाले पिन नंबर से इसका। तो ये पिन नंबर 1, 2, 3, 4, 5। तो दोस्तों जो सेकेंड रो है वो राइट से स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे 5 के बाद 6 नंबर आएगा, ये 7 नंबर पिन, ये 8 नंबर और ये 9। तो आप देख सकते हैं मेल के लिए हम लोग लेफ्ट से स्टार्ट करते हैं और फीमेल कनेक्टर के लिए राइट से स्टार्ट करते हैं नंबरिंग, जो कनेक्टर पे मेंशन भी है। और अभी हम लोग ने जो टाइप देखा मेल फीमेल DB9 का देखा, वैसे ही DB9 के अलावा और भी कनेक्टर्स है जैसे कि DB15, DB37, 25। तो अब हम वो देख लेते हैं उसका वर्किंग। तो दोस्तों अब हम जो ये DB9 का कनेक्टर है उसके जो पिंस है उसका क्या वर्किंग है, किस लिए ये पिंस यूज होता है, तो अब हम वो देखते हैं। पिन का जो नेमिंग है मोस्टली उसे कहते हैं। तो दोस्तों अब हम जो DB9 कनेक्टर है उसका जो पिन लेआउट है वो देखते हैं, जो पिन आउट होता है। तो ये DB9 कनेक्टर का डायग्राम मैंने निकाला है, ये मेल का है, सेम फीमेल के लिए होता है, सिर्फ राइट से स्टार्ट होता है वो। जो पिन 1 है, यहाँ पे पिन 1 के लिए मैंने लिखा है डेटा कैरियर डिटेक्ट, ये डेटा कैरियर डिटेक्ट के लिए यूज होता है पिन 1। पिन 2 है, ये रिसीव डेटा के लिए होता है, जो डेटा रिसीव होता है वो पिन 2 से होता है। पिन 3 ट्रांसमिट डेटा, जो डेटा ट्रांसमिट होता है तो वो पिन 3 से होता है। पिन 4 वो डेटा टर्मिनल रिले के लिए यूज होता है। जो पिन 5 है, पिन नंबर 5, ये वो ग्राउंड के लिए यूज होता है। उसके बाद हम आते हैं नीचे के रो में, पिन नंबर 6 डेटा सेट रिले, तो ये पिन नंबर 6 डेटा सेट रिले के लिए यूज होता है। और उसके बाद पिन नंबर 7 रिक्वेस्ट टू सेंड, जो रिक्वेस्ट होता है सेंड का वो पिन नंबर 7 से होता है। नेक्स्ट है पिन नंबर 8 क्लियर टू सेंड, जो डेटा है वो क्लियर करने के लिए यूज होता है पिन नंबर 8। और जो लास्ट नंबर है पिन नंबर 9 वो रिंग इंडिकेटर के लिए यूज होता है, जो लास्ट पिन है। तो दोस्तों ये जो अभी हमने देखा वो DB9 पिन आउट डिटेल्स देखे हैं हम। तो उसके बाद हम देखने वाले ये DB9 कनेक्टर किस चीज में यूज होता है, उसका मोस्टली यूज क्या है। तो दोस्तों अब हम जो DB9 है उसके एप्लीकेशंस देखते कहाँ पे यूज होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जो बेसिक देखने वाले वो कम्युनिकेशन पोर्ट में DB9 यूज होता है, मतलब सीरियल पोर्ट्स जो हम कहते हैं। तो जो एप्लीकेशन है कम्युनिकेशन पोर्ट्स में ज्यादा रहता है इसका। नेक्स्ट नेटवर्क पोर्ट्स के लिए यूज होता है। उसके बाद जो कंप्यूटर वीडियो आउटपुट रहता है उसके लिए भी ये DB कनेक्टर्स यूज होता है। जो कंप्यूटर वीडियो रहता है उसके आउटपुट में ये यूज होता है। और भी यूज है इसका, जैसे कि गेम कंट्रोलर पोर्ट्स, गेम कंट्रोलर। और लास्ट जो RS232 कनेक्टर है उसमें ये DB9 कनेक्टर मोस्टली यूज होता है। मोस्टली जो RS23 जो केबल रहता है उसके लिए DB9 कनेक्टर यूज होता है। तो दोस्तों ये एप्लीकेशंस में मोस्टली DB9 कनेक्टर यूज होता है। और भी बहुत सारे चीजों में यूज होता है, पर अभी हम इतने ही आपको बता सकते हैं। तो नेक्स्ट अब हम इसके आगे देखने वाले जो कनेक्टर्स है उसमें और भी टाइप्स होते हैं। जैसे अभी हमने जो दिखाया वो सोल्डरिंग वायर वाला था, ये वाला, उसके और भी टाइप्स है जैसे कि PCB। वो अब हम आगे देखते हैं कि क्या टाइप्स है। तो अब हम DB के जो टाइप्स है कनेक्टर के वो देखते हैं। तो यहाँ पे हम पहले लिख देते हैं टाइप्स। तो दोस्तों इसके बहुत टाइप्स है। सबसे पहले है वायर माउंटेड DB कनेक्टर, ये फर्स्ट है। हमें अब देखते हैं कि कैसे दिखता है। दोस्तों ये तो अब ये कनेक्टर तो आपने आगे से देखा है कि कैसा होता है फीमेल का। जो बैक साइड है ये पोर्शन कनेक्टर के बैक साइड वाला, ये आप देख सकते हैं। जो ये पिंस है वो सोल्डर के लिए दिए गए हैं। जो वायर होगी यहाँ पे कनेक्ट की जाएगी और उससे आगे दूसरा कनेक्टर हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सोल्डरिंग के लिए एक पिंस दिए गए हैं जिसे हम वायर कनेक्ट करते हैं। इसके लिए वायर माउंटेड DB कनेक्टर कहते हैं। तो ये एक सैंपल में वायर के साथ भी दिखा देती हूँ इसका। तो दोस्तों
ये आप देख सकते हैं कनेक्टर, ये मेल कनेक्टर है, अभी मैंने जो बताया था वो फीमेल था। और इसके पीछे की साइड आप देख सकते हैं जो पिंस है उसको वायर सोल्डर किया गया है। ये सोल्डरिंग कैसे किया गया है इसके लिए हमारा जो सोल्डरिंग का वीडियो है वो भी आप देख लेना। आपके लिए सोल्डरिंग के लिए बहुत से टिप्स मिलेंगी उस वीडियो में। जो ये अभी नेक्स्ट कनेक्टर देख सकते हैं, ये दोनों हम लोग ने एक दूसरे से कनेक्ट किया है। ये इसको हम वायर माउंट डीबी कनेक्टर कहते हैं। तो नेक्स्ट टाइप अब हम देखते हैं कि क्या है। तो नेक्स्ट हमारा है पीसीबी माउंट डीबी कनेक्टर। ये वायर के लिए कनेक्ट करने के लिए ये कनेक्टर है जो पीसीबी के लिए कनेक्टर है। तो दोस्तों ये जो कनेक्टर है आप देख सकते हैं आगे, ये जो कनेक्टर है फीमेल कनेक्टर है और इसके पीछे का जो सेक्शन है, पिछला कनेक्टर जो हम लोग ने देखा वो अलग था। इसमें आप देख सकते हैं पिंस दिख रहे, वो भी इंसर्टेड है इस इंसुलेशन के अंदर जो इंटरनली इससे कनेक्टेड है इस पिन से। तो दोस्तों ये पीसीबी में माउंट करने के लिए इजी है, इसलिए ऐसा है, इसलिए इसको पीसीबी माउंटेड कहते हैं, जो पीसीबी में आसानी से माउंट हो सके। जो वायर वाला होता है वो पीसीबी पे माउंट नहीं हो सकता, ये इजीली माउंट हो सकता है। ये जो दोनों भी टर्मिनल्स दिए, ये वाला और ये वाला, ये भी पीसीबी माउंट हो सकता है। वो इंसर्ट करने के लिए दिए ताकि वापस वो निकले ना, तो इसके लिए दो मेन टर्मिनल्स जो दिए वो बॉडी से कनेक्टेड है। और ये स्क्रू फिट भी कर सकते हैं हम पैनल के ऊपर। तो दोस्तों ये जो कनेक्टर है वो एंगल में 90 डिग्री का, यही स्ट्रेट भी रहता है। ये जो पिंस है ये यहाँ स्ट्रेट असेंबल होते हैं, जो कि कनेक्टर सीधा हम लोग माउंट कर सकते हैं पीसीबी पे। और यही अगर असेंबल करना है वो 90 डिग्री में होगा, ये पीसीबी रहेगा और ये हमारा कनेक्टर ऐसा उस पर असेंबल हो जाएगा। तो वो कनेक्टर कैसा चाहिए उसके ऊपर डिपेंड करता है कि हम लोग कौन सा कनेक्टर सिलेक्ट करें। तो ये हुआ हमारा सेकेंड टाइप पीसीबी माउंट डीबी कनेक्टर। तो नेक्स्ट हमारा टाइप है एफआरसी माउंट डीबी कनेक्टर। तो एफआरसी मतलब फ्लैट रिबिन केबल होता है, उसके ऊपर ये डीबी का जो कनेक्टर है वो माउंट हो सकता है। जैसे कि आप मैं इसका बता देती हूँ कि कैसे दिखता है वो। तो ये कनेक्टर आप देख सकते हैं फीमेल कनेक्टर है और इसका जो बैक साइड है आप देख सकते हैं डिफरेंट है। ये जो पिंस दिख रहे हैं और उसके ऊपर एक लॉक है, विदाउट लॉक वाला मैं आपको बता देती हूँ कि एग्जैक्टली वो कैसे दिखता है। ये आप देख सकते हैं मेल कनेक्टर है और उसके पीछे ये जो पिंस दिख रहे शार्प है थोड़ा, इसके बीच में जो केबल है एफआरसी केबल वो फंसाई जाती है और उसके ऊपर से लॉक किया जाता है इसको, ताकि ये केबल से कनेक्ट हो सके। ये पिंस और वो केबल एक दूसरे से कनेक्ट हो सके, इसलिए केबल को अटैच करने के लिए ये स्पेशली एफआरसी माउंटेड डीबी कनेक्टर रहता है। तो ये हमारा थर्ड टाइप हुआ डीबी कनेक्टर में से। हम लोग ने टाइप्स देखे, फर्स्ट वायर माउंटेड डीबी कनेक्टर है, उसके बाद हम लोग ने पीसीबी माउंटेड देखा और जो लास्ट में देखा वो एफआरसी माउंटेड था। जो है डीबी कनेक्टर के 3 टाइप